भाई ये की हो रहा है? हाँ भाई की हो रहा है? मैं यहाँ पे करो। ये ओ हेलो भाई की है? ठीक ठाक। अस्सलाम वालेकुम भाई। आप अपनी जिंदगी के बारे में क्या कहना? जिंदगी के बारे में कहना चाहता हूँ। बचपन में सोचा था जो होगा देखा जाएगा। यहाँ पे हो रहा है देखा नहीं जा रहा है। वो क्या मोहल्ले में लड़ाई हुई थी। देखेंगे नहीं, सो रहा था इसलिए देखेंगे।